क्या हो गया मेरे पापा को? खांसी हो रहा था। रो रहा था? क्यों? खांसी हो रहा था। खांसी हो रहा था? हाँ। अच्छा, लेकिन हुआ क्या मेरे पापा को? ठंडा पूरा दूध पिया। पूरा दूध पिया? हाँ। ई कर ई। माशाल्लाह, शांतु पूरा दूध पिया। अरे वाह। फिर ठंडा पेट दे तो बड़ा दिया ठंडा पेट। क्या हो गया? बड़ा हो गया? हाँ। ओह, शांतु का पेट बड़ा हो गया? हाँ। बहुत ज्यादा दूध पी लिया? हाँ। ओहो। फिर ठंडा मुँह साफ कर रहा है। क्या? दे तो मुछ? मुँह साफ कर रहा है। मुंह साफ कर रहा है? हाँ। बताओ, ई कर। अभी शामजा कहाँ जा रहा है? सऊदी जा रहा है? Tal, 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 tal,